हेलो गाइस, बहुत से टेक्नीशियन है अपने मेरे पास कॉल आती है, मैसेज आते हैं, भाई हम क्लॉक रिंग सेट करते हैं, फिर भी क्लॉक रिंग वाली अंदर जो बेल्ट होती है इसके अंदर वो टूट जाती है। अब प्रॉपर सेट करने का तरीका बताओ जो एयर बैग की लाइट भी नहीं आए और हॉर्न भी बज जाए और फिक्स आ जाए। तो मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ, ये होती है क्लॉक रिंग। इसके अंदर एक बेल्ट होती है, उसको ज़्यादा घुमाओगे वो टूट जाती है, उससे शो करती है मीटर में एयर बैग की लाइट। एयर बैग की लाइट शो करेगी, दिक्कत आएगी, हॉर्न नहीं बजेंगे। तो मैं आपको गाइस बताना चाह रहा हूँ उसके सेट करके कैसे व्हील लगाते हैं। पहले तो राउंड राउंड घुमाएंगे, कितने हैं इसमें टोटल राउंड, किसी में 6 होते हैं, किसी में 5 होते हैं। 1 मिनट।